तो स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। और आज हम रिव्यू करने वाले हैं पीछे खड़ी JCB 4x4 का। तो इसकी सारी जानकारी हम आपको देंगे। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। चलते स्टार्ट करते। तो आज हम आपके लेकर आए हैं नई, जिस वजह से मेरे पास कमेंट आते थे भाई आप 4x4 JCB का रिव्यू करिए। ऐसी ही हम एक मशीन लेकर आए हैं आपके लिए 4x4। चलिए देखिए आप, ये जैसे कि ये बाई 4 है। तो आप देखिए 4x4 होता क्या है। 4x4 होता है जो फ्रंट में जो टायर दिए होते हैं ना, जैसे ये है। ज़्यादा तक मोस्टली क्या होता है, रेयर टायर में पावर होती है, पर 4x4 में भी पावर होती है और ये स्पेशली दमदार होता है। तो है टू व्हील ड्राइव से ज़्यादा पावर होती है। क्यों होती है पावर? क्योंकि ये फ्रंट में भी सपोर्ट करता है, लोडर में ज़्यादा वर्क करता है, कहीं फंसता नहीं है, कहीं गड्ढे हैं, रेत में काम करना है आपको या कुछ और काम करना है तो इसमें आपको मैक्सिमम पावर सप्लाई मिलती है। तो अगर आप लुक में देखेंगे तो ये डेंजर लुक है। देखिए आप, जस्ट लाइक अ मॉन्स्टर लुक। और आप देखेंगे तो देखिए ये इको एक्सपर्ट, ये भी इको एक्सपर्ट है, क्योंकि इंटेली इको एक्सपर्ट के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है कि इको एक्सपर्ट मतलब ये आपको कंट्रोल करती है ECU से। मतलब अगर आपको 4 लीटर डीजल चाहिए तो 4 लीटर ही सप्लाई करेगी, 3 लीटर तो 3 लीटर ही सप्लाई करेगी, मतलब आपका फ्यूल बचाएगी कुल मिलाकर। आप देखेंगे इको एक्सपर्ट के साथ CEV स्टेज 4। तो ये अपनी जो 4 व्हील ड्राइव है ये स्टेज 4 में, मतलब इसमें BS4 इंजन है, BS4 पावर है, सेम टू सेम। जैसे आप देखिए, आप केबिन जो है बड़ा खूबसूरत केबिन दिया गया है। आप देखेंगे ये लाइव लिंक दिया गया है। लाइव लिंक क्या होता है? लाइव लिंक होता है कि अब मशीन में कुछ भी काम हो रहा है, कंप्लेंट है, एरर है, आपको मैसेज आएगा, डीजल कम कर रहा है, ऑपरेटर डीजल मार रहा है तो आएगा आपको। मतलब एक तरीके से ये आपकी मॉनिटरिंग सिस्टम है, आपने गार्ड बिठा रखा है और ये इसका पूरा सेटअप मोबाइल में रहता है। इसकी जानकारी हम आपको देंगे। अब बात करें स्टेबलाइज़र की, तो स्टेबलाइज़र क्या करते हैं, ये मशीन को स्टेबल करते हैं। उबड़ खाबड़ जगह है तो ये स्टेबल करते हैं, मशीन को इधर उधर मूव नहीं करने देते। और बैक साइड में ये जो पोर्शन है ये एक्सेवेटर पोर्शन है। तो आप देखेंगे आप ये एक्सेवेटर पोर्शन, और ये देखिए JCB का लोगो, ये अपना बूम है। और आप ये फर्स्टली बात करें तो ये अपना स्विंग सिलेंडर है, दोनों तरफ, लेफ्ट और राइट की तरफ। और आप देखिए ये JCB का लोगो खूबसूरत सा। और ये 3DX प्लस, क्योंकि ये 4 व्हील ड्राइव तो है ही, साथ में ये जो है 3DX प्लस मशीन है, मतलब पावर की तो कमी है ही नहीं। इसका आप देखेंगे बकेट, तो बकेट बढ़िया है। अरे छोटा बच्चा नहा ले यार इसमें, इतना बढ़िया बकेट है। इसका जो है 0.3 क्यूबिक मीटर बकेट है। ये इसमें चेंजेस दिया गया है, ये इसलिए क्योंकि देखिए पहले क्या पिनबुश जो है जल्दी हो जाते थे, अब आप 4000 घंटे का आप 2-3 साल चलाइए, पिनबुश करवाने की ज़रूरत ही नहीं है, बस ग्रीसिंग करिए प्रॉपर, बाकी कोई दिक्कत नहीं है मशीन में। और देखिए आप JCB ने इसमें चेंजेस बहुत सारी चीज़ें करी हैं। अब वो क्या फ्यूचर है, क्या चेंज करा है, तो देखिए हम बताते हैं। पहले जो डीजल टैंक आता था वो 100 लीटर के लगभग आता था, पर अब 52 लीटर, मतलब पूरे 92 लीटर तो पूरे सिस्टम में ऑयल है, और 52 लीटर टैंक में। अब देखें आप, यहाँ से आपको गेज यहाँ दिखाई दे देता है कि भैया कितना डीजल डलवाना है न, वो कितना हाइड्रोलिक ऑयल डलवाना है। तो ये आप देखिए भाई, हाइड्रोलिक ऑयल इतना डलवाना है आपको, इस पर आ जाए, इसके ऊपर आ जाए, मतलब हाइड्रोलिक ऑयल फुल है। ये आप देखेंगे तो ये ब्रीदर है, रिटर्न फिल्टर है, और यहाँ पे आपके 2 इंजन और डीजल फिल्टर लगे हुए हैं, ठीक है। और ये देखेंगे तो अपन, ये लिफ्ट सिलेंडर है। लिफ्ट सिलेंडर जो है विप्रो का आता है। विप्रो एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, बहुत ही बढ़िया। ये क्या करती है, अपने रेम जो है ये खुद मैन्युफैक्चरिंग करती है विप्रो, और JCB उससे ख़रीदता है। और बात करें लिफ्ट सिलेंडर की, तो ये देखिए लिफ्ट सिलेंडर लुक वाइज देखेंगे तो आप देखिए लुक वाइज, ये देखिए आप लुक वाइज बहुत ज़ोरदार लगती है मशीन, ये देखिए। और अब हम बात करें हैं फ्रंट एक्सेल की, तो फ्रंट जो है हैवी ड्यूटी टायर है, जिसका नंबर है 12.5 इसका टायर साइज़ है। और पीछे का टायर साइज़ है वही है 14-25 का। दोनों में JCB का टायर, इसमें C8 का लगा हुआ है और उसमें BKT का टायर लगा हुआ है। इसमें आपको जैसा चाहिए हो उसके हिसाब से आते हैं। अब इसमें जो चेंजेस है ये है हाई डंप क्या है कि अगर इससे हाइट क्या है, एक्सटेंड हो जाती है। देखिए आप, अब ये जो बकेट जो हैं ये वाले, ये जो दिए हुए हैं, ये 2 सिलेंडर दिए गए हैं। ये देखिए आप, सिल्वर कलर की पाइप दिख रहा है, इसमें 2 सिलेंडर दिए गए हैं। इससे हाइट एक्सटेंड हो जाती है, कम से कम 3 फीट एक्स्ट्रा हाइट हो जाती है। आप बात करें सामने की, तो देखिए ये इसका फ्रंट का लुक है, हैवी लुक है। अगर आप बात करें तो ये 1.2 क्यूबिक मीटर इसका साइज़ है, बहुत बढ़िया और बेहतरीन साइज़ है। आप
मतलब इसमें पानी भरी हो, स्विमिंग पूल के मज़े लीजिए, ठीक है। और आप देखिए साइड में देखो टायर, देखिए बढ़िया टायर है। और इसमें अपन बताएं हाइड्रोलिक का, तो ये वो इसमें आप बताएं डीजल टैंक की। डीजल टैंक की कैपेसिटी जो है 120 लीटर है, इसमें डीजल टैंक है ये। और ये आपको सेंसर दिखता है डीजल टैंक का। और यहाँ आपको प्लेट में दिखाई देगा सारी चीज़ें, देखिए आप, ये देखिए BS4 लिखा है, 3DX लिखा है, सितंबर में मैन्युफैक्चरिंग है। इसमें मशीन नंबर लिखा है HAR मतलब हरियाणा लिखा हुआ है, बैकहो लोडर। और ये देखिए इसमें आपको ये जो सेफ्टी बताई गई है, ये सेफ्टी है कि मशीन के पास एकदम से ना आए, दूर रहें, कोई ऑयल या कोई भी चीज़ को एकदम से स्क्रू से ना खोलें। और ये देखिए इसके बताया गया है कि आप एकदम से मशीन के नीचे ना आए बिना लॉक लगाए। लॉक जो है उस तरफ पड़ा हुआ है, अपन बताएंगे आपको। ये देखिए इको एक्सपर्ट का लोगो। इको एक्सपर्ट के मैंने आपको पहले से जानकारी दी है। इको एक्सपर्ट क्या है? इको एक्सपर्ट ये है कि ये ब्रेन से कंट्रोल करता है। कौन से ब्रेन से? मशीन के ब्रेन से, ECU से। ये CAV स्टेज 4 का लोगो, टेंटेड ग्लासेस, बढ़िया सा डिज़ाइन। इंजन जो है वो BS4 का है। तो ऐसी वीडियो हम लेकर आते रहते हैं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। भाई सब्सक्राइब नहीं करता कोई भी यार, तो सब्सक्राइब करो यार ज़रूर। सब्सक्राइब नहीं करोगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।